ये स्गूला ये पुराने वाला बिल्कुल ख़त्म हो चुका है। ये देखिए ये खुद ही बाहर आ जाता, बिल्कुल ख़त्म हो चुका है ये वाला। अब हम इसमें नया डालेंगे और नया हमारे पास मौजूद है। इसको इधर रख देते हैं एक दफ़ा। और ये पहले हमने इसको फिट किया हुआ है। चल निकल गया हो। हाँ ये देखो ये नया वाला है। हाँ बिल्कुल ज़बरदस्त है। ठीक है एक दफ़ा तो आगे देखते हैं कितनी देर चलता है। हाँ इसको अब हम यहाँ पे लगाएंगे। लगाना इतना मुश्किल नहीं है और इतना आसान भी नहीं है। ठीक है यहाँ पे इसको रख दिया और ये है